हेलो, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, गुड आफ्टरनून एवरीवन। बच्चों देखो, हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आईसी इंजन का कंबसन इंजन, एसआई एंड सीआई इंजन। यानी कंबसन प्रोसेस हो रही है एसआई इंजन में, तो उसके बाद क्या क्या प्रोसेसेस होती हैं और कैसे इफेक्ट यानी ऑल वेरिएबल नॉकिंग वगैरह पे कैसे डिपेंडेंट होते हैं। चलिए एसआई इंजन और सीआई इंजन की बात करेंगे। तो सीआई इंजन का हम लोगों ने आपके पास ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर रखा था कि हाउ टू इंक्रीज डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल्स, सो हाउ टू इंक्रीज द नॉकिंग और डिक्रीज द नॉकिंग। तो हम लोगों ने देखा था नॉकिंग कैसे इंक्रीज करता है, नॉकिंग कैसे डिक्रीज करता है अगर अलग अलग वेरिएबल इंक्रीज या डिक्रीज कर दिया जाए। तो सिंपल सा अगर मैं कहूँ बच्चों, सिंपल सा जैसे यहाँ पर हम लोगों ने कल डिस्कस किया था, जितने भी वेरिएबल्स होते हैं अगर नॉकिंग की बात करें, किसी की बात करेंगे सीआई इंजन में, तो नॉकिंग इन सीआई इंजन, ठीक है। और यहाँ पर हम देखेंगे तो क्या होता है, यहाँ पर नॉकिंग सीआई इंजन में तो हमने देखा था कि जितने वेरिएबल्स थे बच्चों, कितने थे, जितने वेरिएबल्स थे, ऑल वेरिएबल्स की बात करूंगा तो आर वेरिएबल्स, ठीक है। ये प्रोपोर्शनल किसके था बच्चों, ये 1 अपॉन प्रोपोर्शनल था डिले पीरियड, बोलो डिले पीरियड। और ये भी प्रोपोर्शनल किसके था, 1 अपॉन नॉकिंग। चलिए, मतलब कोई भी वेरिएबल को इंक्रीज करेंगे तो नॉकिंग डिक्रीज कर जाएगा, यानी डिले पीरियड भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। बोलो, तो यानी कि डिले पीरियड जो कह सकते हैं, डिले पीरियड जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा क्या होगा, नॉकिंग। डिले पीरियड जितना ज्यादा होगा यानी इसके प्रोपोर्शनलिटी क्या हो जाएगा, नॉकिंग। तो बोलते हैं डिटोनेशन, बोलते हैं क्या बोलते हैं, डिटोनेशन, ठीक है। कितनी हमारी इंजन डिटोनेट कर रही है, कितनी साउंड इफेक्ट कर रही है, कितना नॉक कर रही है, प्रोसेस को बोलेंगे ये। तो ये हम लोगों ने कल डिस्कस किया था कि आपके पास जितने वेरिएबल होंगे, अगर वेरिएबल को इंक्रीज होगा, वेरिएबल डिक्रीज करेंगे तो नॉकिंग इंक्रीज होगा। अगर डिले पीरियड इंक्रीज होगा, अगर ये इंक्रीज होगा तो नॉकिंग भी जाएगा, ठीक है। अगर ये डिक्रीज होगा तो नॉकिंग भी, बोलो। तो यानी कहने वाला डिले पीरियड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है नॉकिंग किसकी, सीआई इंजन की। और ऑल वेरिएबल्स हो सकता है मैं कितना प्रेशर, इनिशियल प्रेशर ले लूँ, क्रैंक एंगल ले लूँ, अलग अलग जितने भी आपके पास वेरिएबल है, कंप्रेशन रेशियो है, ये सब वेरिएबल्स हैं। जितने भी वेरिएबल्स होंगे, इंजन स्पीड, इंजन लोड, ये भी आपके पास क्या वेरिएबल्स है, ये वेरिएबल्स जो होंगे जैसे जैसे इंक्रीज करेगा नॉकिंग कर जाएगा। या यूँ कर सकते हैं कि अगर ये वेरिएबल डिक्रीज कर जाएगा तो नॉकिंग क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। दिस इज द मेन रीजन हाउ टू एक्सप्लेन द ऑल वेरिएबल वेरी विद द नॉकिंग इन नॉकिंग इन सीआई इंजन। मतलब कि हम कह रहे हैं कि जितने वेरिएबल की क्वेश्चन बहुत बहुत होता है बच्चों की यहाँ से, कि अगर इंक्रीज कर दिया फ्लेम की, अगर इंक्रीज कर दिया, डिक्रीज कर दिया, तो ये कितना आपके पास कैसे आपके सीआई और एसआई इंजन में कैसे बताएं नॉकिंग कैसे इंक्रीज या डिक्रीज होंगी, ये पूछा जाता है। क्वेश्चन कराएंगे यहाँ पे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराएंगे, आपको दिखेगा वहाँ पर कैसे होता है। लेकिन यहाँ पे कुछ एक्सेप्शन थे, जिससे आपको 4 चीजें यहाँ पे याद रखनी थी, जो इनकी इंक्रीज डिक्रीज होने पर ये इफेक्ट फार्मूला लागू नहीं होता है। वो था पहला इंजन स्पीड या पहला था यहाँ पर एक्सेप्शन थे बच्चों, क्या था ये, एक्सेप्शन से। यानी आपको इतना ही याद रखना है कि ये वैलिड नहीं करेगा इस पे, बाकी सभी फार्मूला इस पे, सभी जितने वेरिएबल होंगे वो वैलिड कर जाएंगे, पर ये वैलिड नहीं करेगा। तो ये नहीं वैलिड, कौन कौन से, इंजेक्शन एडवांस एंगल, कौन सा, इंजेक्शन एडवांस एंगल। पहला था बच्चों यहाँ से इंजेक्शन एडवांस एंगल, ठीक है। यानी ये वेरिएबल मैं लूं, अगर मैं इंक्रीज कराऊंगा तो नॉकिंग डिक्रीज करना चाहिए, लेकिन नहीं, ये एक्सेप्शन है, इंक्रीज कराऊंगा तो नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगा। तो आपको याद रखना है। दूसरा इंजन स्पीड, दूसरा बच्चों क्या है, इंजन स्पीड। इंजन स्पीड को भी ध्यान रखना है कि इंजन स्पीड अगर मैं इंक्रीज कराऊंगा तो नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगी। यानी कि ये फॉर्मूला डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा नॉकिंग के लिए, ये ऊपर वाला लागू नहीं करेगा, ये वाला ऊपर जो है फॉर्मूला ये लागू नहीं होगा, ये वाला जो आपके पास देख रहे हो ये इस फॉर्मूला को लागू नहीं होगा, यहाँ पे होगा। चलिए थर्ड देखते हैं। थर्ड जो हो जाएगा आपके पास ये है इग्निशन, सेल्फ इग्निशन। क्या हो जाएगा, सेल्फ इग्निशन, सेल्फ इग्निशन। एंड नेक्स्ट हो जाएगा कूलेंट टेम्परेचर। क्या हो जाएगा, कूलेंट टेम्परेचर, क्या हो जाएगा, कूलेंट टेम्परेचर। यानी ये चीजें आपको क्या रखनी है, बराबर याद रखनी है। ये एक्सेप्शन है, बाकी सभी जितने भी वेरिएबल्स आएंगे, चाहे कंप्रेशन रेशियो आ जाए, फ्लेम आ जाए, इंजन लोड आ जाए, इंजन साइज आ जाए, इंक्रीज डिक्रीज करेंगे कुछ भी तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, इंक्रीज करेंगे तो डिक्रीज हो जाएगा। ये किसके अंदर है बच्चों, ये
सीआई इंजन में, किसके अंदर है, सीआई इंजन। एसआई इंजन की बात करेंगे, सीआई इंजन की बात करते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब है यहाँ से हम निकाल लेंगे। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, हाई कंप्रेशन रेशियो, यानी कंप्रेशन रेशियो वेरिएबल है, उसको हाई कर दूं तो जब ये हाई हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। बोलो नॉकिंग क्या होना चाहिए, डिक्रीज। भाई हाई लाने के लिए क्या करना है, नॉकिंग को डिक्रीज करना चाहिए। कंप्रेशन रेशियो अगर मैं बोलूँ, बताओ कंप्रेशन रेशियो बताओ इसमें, हाई कंप्रेशन रेशियो, नॉकिंग डिक्रीज, ठीक है। इन सब चीज़ों को ध्यान रखेंगे और इससे क्वेश्चन बन जाएंगे। तो दिस इज द बेसिक हाउ टू हैंडल। बच्चे बहुत परेशान होते हैं कि सर कैसे फॉर्मूला याद रखेंगे, वेरिएबल याद, एक एक वेरिएबल याद रखते हैं, एक एक वेरिएबल रखते हैं वहाँ पर चीज़ों को लेकर। नहीं, रटने की जरूरत नहीं है, ये कंसेप्ट अपनाइए और बिल्कुल एकदम आसान से क्वेश्चन जो भी होगा, जितना भी टफ से टफ क्वेश्चन बन जाएगा इससे बन जाएंगे। बस तो एक्सेप्शन मैंने यहाँ पर रख दिया, ये 4 एक्सेप्शन है, इसको आप रटिएगा। क्या बता देगा, एक बार 2 बार 10 बार पढ़ेंगे बच्चों, ये अपने आप याद हो जाएगा। जैसे आप अपन क्या करेंगे, 3-4 बार इसको क्या करें, रिवाइज कर लेंगे तो मन में ये हमारे चलता रहेगा। ओहो हाँ, इंजेक्शन, एडवांस एंगल, ओके, इंजन स्पीड, सेल्फ इग्निशन, कूलेंट टेम्परेचर, बस ये सीआई इंजन का क्या एक्सेप्शन है। बाकी जितने भी वेरिएबल्स होंगे यहाँ से मिल जाएंगे, ओके, ठीक है। तो बाकी हम लोगों ने जितने पैरामीटर्स वेरिएबल्स है वो पिछले क्लास में डिस्कस है, वो पिछले वाला वीडियो जाकर देखना, वहाँ पर लास्ट में जाकर देखेंगे तो आप नॉकिंग का जितने भी आगे वेरिएबल्स मैंने लिखवाया हूँ, अलग अलग डिफरेंट वेरिएबल हुआ है, तो आज डिस्कस करेंगे नॉकिंग इन एसआई इंजन, ठीक है। और डिस्कस करेंगे नॉकिंग इन एसआई इंजन। अब आते हैं नॉकिंग इन एसआई इंजन। एसआई का मतलब पेट्रोल इंजन की बात करेंगे। चलिए, नॉकिंग इन एसआई इंजन। नॉकिंग इन एसआई इंजन की बात करेंगे तो इसमें जो होगा वेरिएबल की बात करेंगे, इसमें भी आपको लिखना पड़ेगा सभी वेरिएबल्स, बाय इग्निशन लैग वेरिएबल और नॉकिंग की बात करेंगे, तीनों का डिस्कस। चलिए, जो भी वेरिएबल्स होंगे, ठीक है, जो भी वेरिएबल्स होंगे आपके पास, तो इसका मतलब हुआ चाहिए इसमें भी आपके पास क्या हो जाएगा, जितने भी आपके पास, अगर मैं एसआई इंजन की बात करूं, किसकी बात करूंगा, एसआई इंजन की बात करता हूं। एसआई इंजन में आप देखोगे जो डिले पीरियड होगा आपके पास यहाँ पर, इग्निशन लैग, तो इग्निशन लैग अगर मैं कहूँ, इग्निशन लैग और ये जो होगा वो प्रोपोर्शनलिटी होगा 1/, इन प्रोपोर्शनल होगा 1/। में क्या था, में जो इग्निशन यानी डिले पीरियड था वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नॉकिंग था। यहाँ पे क्या हो जाएगा, इग्निशन लैग डायरेक्टली नॉकिंग, ठीक है। यहीं से ये आपको पकड़ में आया, ये जो चीज़ें हैं यहाँ से कुछ होता है, करेंगे अच्छे से। और तो आपको ध्यान रखना है जो इग्निशन लैग होगा वो यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा, नॉकिंग, ठीक है, क्या हो जाएगा, नॉकिंग। यानी जितने भी वेरिएबल होंगे आपके पास इंक्रीज कर जाएंगे, ठीक है, तो इग्निशन लैग आपके पास क्या हो जाएगा। चलिए, इग्निशन लैग बराबर क्या हो जाएगा, नॉकिंग। ओके, चलिए, अगर आपसे पहला क्वेश्चन, अगर कुछ भी वेरिएबल आ जाए, भाई वेरिएबल तो सबके लिए सेम होगा, एक आध दो वेरिएबल चेंज होगा, बाकी सबके लिए सेम होगा। अगले वेरिएबल की बात करेंगे एसआई इंजन की, तो एसआई इंजन में वेरिएबल जो भी आएंगे आपके पास वो हमेशा अपोजिट लेंगे, किसका, सीआई इंजन का। जो भी नॉकिंग की बात करेंगे तो नॉकिंग, अब आप बात करेंगे नॉकिंग की बात कर रहे थे बच्चों, क्या नॉकिंग ऑफ, मैंने सीआई इंजन की बात किया था, और ये डायरेक्टली यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा नॉकिंग ऑफ एसआई इंजन, बस, ठीक है, ये याद रखना है। जो अगर नॉकिंग की बात करेंगे, अगर ये इंक्रीज करेगा तो अब इसमें एसआई में क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर रहा होगा। अगर मैं कहूँ सीआई इंजन में क्या नॉकिंग इंक्रीज कर रहा है, तो इसमें क्या होगा, डिक्रीज कर जाएगा, क्योंकि ये डायरेक्टली क्या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रखेंगे अपने यहाँ। बाकी सभी जो आपके पास वेरिएबल है, तो आप क्या करेंगे, सीआई इंजन का आपके नॉकिंग करना और उसके बाद अपोजिट सोच लेना है जो भी एसआई इंजन में होगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, अपोजिट सोच लेना है, ओके।
इसमें भी कुछ एक्सेप्शन है, एक दो एक्सेप्शन है, इसे पढ़ लेना है आपको। एक्सेप्शन क्या क्या है? एक्सेप्शन ये है, अभी कराएंगे तो आपको पूरा पूरा क्लियर हो जाएगा क्या चीज़ें चल, फॉर्मूला नहीं चलना, तो आपको बस एक चीज़ें याद रखनी है, और ये याद रखनी है कि जो सीआई इंजन का नॉकिंग होगा वो हमेशा अपोजिट हो जाएगा किसका? एसआई इंजन का। एक्सेप्शन की बात करेंगे तो इसमें एक्सेप्शन में आ जाएगा कि इनिशियल टेम्परेचर, और एक एक्सेप्शन और है, इनिशियल टेम्परेचर आपके पास हो गया, टेम्परेचर एंड प्रेशर, एडवांस स्पार्क, क्या हो जाएगा? एडवांस स्पार्क, एडवांस स्पार्क, ये तीनों देखना, एडवांस स्पार्क और इनिशियल टेम्परेचर एंड प्रेशर, ठीक है। ये दोनों एक्सेप्शन है, बाकी सब चीज़ों को लेकर हम देखेंगे क्या क्या चीज़ें हैं, और अपने आप आ जाएगा। चलिए कुछ प्रॉब्लम करते हैं, यहाँ से अपने यहाँ पे समझ में आ जाएगा चीज़ें क्या चल रही हैं। आइए स्टार्ट कर रहे हैं। वेरिएबल्स लेते हैं, यहाँ पे वेरिएबल को इंक्रीज करा देंगे, यहाँ पे अलग अलग वेरिएबल्स लेंगे, वेरिएबल्स ये इंक्रीज कराता हूँ तो वेरिएबल्स कराऊंगा तो ये क्या हो जाएगा आपके पास? पैरामीटर जो बात करेंगे क्या इफेक्ट आने वाला है, how to variate the variables increase knocking, what will be the effect on knocking, देखेंगे क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर। चलिए स्टार्ट कर रहे हैं, पहली बात करेंगे मैं कंप्रेशन रेशियो अगर हाई रख दूं तो क्या हो जाएगा? एसआई इंजन की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? एसआई इंजन की। चलिए कंप्रेशन रेशियो की बात करेंगे, कंप्रेशन रेशियो अगर हाई रख दूं तो क्या होगा? कंप्रेशन रेशियो अगर बच्चों हाई हो गया क्या होगा? अगर याद सोचो, सीआई का सोचो, कंप्रेशन रेशियो हाई, नॉकिंग डिक्रीजेज हो जाएगा तो क्या हो जाएगा इसका? अरे कंप्रेशन रेशियो वेरिएबल क्या था याद हो? सीआई इंजन का, सीआई इंजन का देखो यहाँ से, सीआई इंजन में क्या था? जितने वेरिएबल, हाँ कंप्रेशन रेशियो को इंक्रीज कर रहा हूँ तो इसका मतलब क्या होगा? नॉकिंग डिक्रीज कर रहा होगा। बोलो, ये नॉकिंग सीआई इंजन में डिक्रीज कर रहा है तो एसआई इंजन में क्या हो जाएगा? इंक्रीज कर जाएगा। बोलो, बस सिंपल सा यही बात है, फंडा ये अपनाना है, ठीक है। कोई वेरिएबल लो, सीआई का सोचो, और वो नॉकिंग इंक्रीज या डिक्रीज करे, उसका अपोजिट ले लो, हो जाएगा आपका, ठीक है। अपोजिट लोगे तो क्या हो जाएगा? नॉकिंग। चलिए आगे बढ़े। इनिशियल टेम्परेचर एंड प्रेशर, देखिए इनिशियल टेम्परेचर एंड प्रेशर, इनिशियल टेम्परेचर एंड प्रेशर, ठीक है। तो इनिशियल टेम्परेचर एंड प्रेशर की बात करेंगे तो एक्सेप्शन था आपके पास इसमें भी, और वहाँ पे भी देखे थे तो आपके पास यहाँ पे एक्सेप्शन है। तो देखो इनिशियल टेम्परेचर और प्रेशर क्या होगा? अगर ये इंक्रीज कर दिया तो क्या होगा? वेरिएबल, अगर ये इंक्रीज कर गया तो क्या वेरिएबल होगा? ठीक है। तो आप देखोगे कोई भी वेरिएबल आपके पास क्या हो रहा है? इंक्रीज या डिक्रीज कर रहा है, तो नॉकिंग क्या हो गया? चलिए इंक्रीज कर गया तो नॉकिंग क्या होना चाहिए? सीआई इंजन में डिक्रीज करना चाहिए। बोलो, इनिशियल टेम्परेचर एंड प्रेशर सीआई इंजन की बात करेंगे तो क्या नहीं, कोई वेरिएबल इंक्रीज कर रहा है तो क्या होना चाहिए? डिक्रीज होना चाहिए। इसमें क्या हो जाएगा? अपोजिट साइन है ना, इंक्रीज कर जाएगा। आ जाओ इंजन लोड, इंजन लोड, इंजन लोड को बढ़ा दूं तो क्या होगा? इंजन लोड, अगर लोड इंक्रीज करें तो नॉकिंग डिक्रीज करना चाहिए, तो नॉकिंग यहाँ पे क्या हो जाएगा? इंक्रीज कर जाएगा। देखिए इंजन लोड बढ़ाएंगे तो इंजन लोड सीआई का सोचो, सीआई में क्या था? नॉकिंग। इंजन लोड जैसे बढ़ाएंगे नॉकिंग डिक्रीज करना चाहिए, तो इसमें क्या होना चाहिए? एसआई में इंक्रीज कर जाएगा, अपोजिट हो जाएगा सीआई का। बोलो, आगे आइए और देखते हैं कुछ वेरिएबल देखते हैं यहाँ पर। आइए लेते हैं, फटाफट लेते हैं। एडवांस स्पार्क, एडवांस स्पार्क, भाई स्पार्क एडवांस स्पार्क है। एडवांस स्पार्क में क्या होता है? जैसे जैसे एडवांस का मतलब ज़्यादा, स्पार्क की वैल्यू ज़्यादा हो रही है, एडवांस स्पार्क की वैल्यू ज़्यादा हो रही है, और जैसे जैसे आपके पास ये इंक्रीज करेगा तो नॉकिंग डिक्रीज करना चाहिए सीआई इंजन का, लेकिन सीआई इंजन के बाद एसआई इंजन में तो क्या हो जाएगा? ये इंक्रीज कर जाएगा। क्या जाएगा? इंक्रीज, ठीक है। टेम्परेचर एट इंड, टेम्परेचर एट इंड, अगर इसको बढ़ा दें, टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो नॉकिंग क्या होना चाहिए? हाँ जी, ये भी इंक्रीज कर जाएगा। बोलो,
अरे इंक्रीज टेम्परेचर करेंगे तो नॉकिंग क्या जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, तो ये इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। इग्निशन डिले, इग्निशन डिले, इग्निशन डिले बढ़ा देंगे तो क्या हो जाएगा भाई, ये बढ़ा देंगे तो नॉकिंग क्या होना चाहिए, डिक्रीज होना चाहिए। देखो यहाँ से देखो, ये रहा है इग्निशन लैग यानी इलेक्शन डिले को इंक्रीज कर दिया तो नॉकिंग क्या होना चाहिए, डिक्रीज होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल एसआई इंजन का, याद है। यहाँ से लेगो, देखो कितना हो जाएगा यहाँ से बच्चों, इग्निशन डिले इंक्रीज करेंगे तो ये इंक्रीज कर रहा है, देखो वेरिएबल इंक्रीज हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। इंजन स्पीड पे आते हैं, इंजन स्पीड की बात करेंगे। इंजन स्पीड की बात करें तो इंजन स्पीड, ये देखो ये सीआई का एक्सेप्शन था, क्या था, सीआई इंजन का एक्सेप्शन था इंजन स्पीड, और इंजन स्पीड बढ़ाएंगे तो नॉकिंग इंक्रीज करेगा, तो सीआई इंजन में नॉकिंग इंक्रीज कर रहा था, लेकिन एसआई इंजन अपोजिट टू सीआई इंजन, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, क्या कर जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। बोलो, अब आते हैं शॉर्ट फ्लेम, शॉर्ट फ्लेम ट्रेवल। शॉर्ट फ्लेम, शॉर्ट मतलब छोटा, फ्लेम ट्रेवल डिस्टेंस को छोटा कर दे रहा हूं, तो नॉकिंग इंक्रीज करना चाहिए वहां पर सीआई इंजन में, पर एसआई इंजन में क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। बोलो, तो आप बस सीआई इंजन का अगर नॉकिंग पता हो गया आपको निकालना, तो उसका अपोजिट कर दिए एसआई इंजन का आ जाएगा। देखिए कंप्रेशन रेशियो इंक्रीज किया तो सीआई इंजन में कंप्रेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, डिक्रीज करेगा, तो ये एसआई इंजन में इंक्रीज करिएगा। इनिशियल टेम्परेचर प्रेशर, ये इनिशियल टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया तो सीआई इंजन में बात करेंगे तो नॉकिंग डिक्रीज करना चाहिए, लेकिन एसआई इंजन में क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, अपोजिट हो जाएगा उसका। इंजन लोड, इंजन लोड क्या हो रहा है यहाँ पे, इंक्रीज कर रहा है, तो नॉकिंग डिक्रीज होना चाहिए, तो लेकिन यहाँ पे क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, इसका इंक्रीज कर जाएगा। एडवांस स्पार्क, एडवांस स्पार्क की बात करेंगे तो एडवांस स्पार्क मतलब कि ज्यादा हो रहा है स्पार्क, तो स्पार्क ज्यादा हो रहा है तो क्या हो रहा है, डिक्रीज करना चाहिए सीआई इंजन में इसके नॉकिंग, लेकिन एसआई इंजन में क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। टेम्परेचर एट एंड, टेम्परेचर एट एंड की बात करेंगे तो टेम्परेचर एट एंड की बात करें तो इसमें देखो कि ये भी क्या हो रहा है, हाई टेम्परेचर है, तो हाई टेम्परेचर क्या रहा है, एट द एंड इंक्रीज कर रहा है, तो उससे सीआई इंजन की बात करेंगे वो डिक्रीज कर जाएगा, पर एसआई इंजन में क्या हो जाएगा, ठीक है, इंक्रीज हो जाएगा। इग्निशन डिले जो होता है, अगर मैं बोलूँ सीआई एसआई इंजन की, तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, इनवर्सली प्रोपोर्शनल था 1 अपन नॉकिंग, तो यानी कि यहाँ इग्निशन लैग बढ़ाएंगे तो नॉकिंग डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है। इंजन स्पीड, ये एक्सेप्शन था, किसका था, ये सीआई इंजन का एक्सेप्शन था, अगर ये इंक्रीज करेगा तो इंक्रीज कर जाएगा, तो सीआई इंजन में नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगा, लेकिन एसआई इंजन का नॉकिंग क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। शॉर्ट फ्लेम ट्रेवल डिस्टेंस, शॉर्ट फ्लेम यानी शॉर्ट मतलब छोटा हो रहा है ये, तो अगर ये शॉर्ट फ्लेम ट्रेवल डिस्टेंस डिक्रीज करे तो नॉकिंग सीआई इंजन में इंक्रीज करना चाहिए, तो एसआई इंजन में क्या डिक्रीज कर जाएगा। बोलो, यहाँ से अपने आप कंप्लीट हो। आइए कुछ और पैरामीटर पढ़ते हैं यहाँ पर, वेरिएबल्स, वेरिएबल्स को इंक्रीज कराएंगे तो नॉकिंग क्या होगा, देखते हैं क्या हो जाएगा। वेरिएबल्स है, वेरिएबल्स को मैं बढ़ा रहे हैं, पहला फिर इसमें और लेते हैं वेरिएबल्स, वेरिएबल्स लेते हैं हम लोग, प्री इग्निशन, प्री इग्निशन, इग्निशन ये इंक्रीज कर रहा है तो नॉकिंग क्या होना चाहिए जी, प्री इग्निशन इंक्रीज कर रहा है, सीआई का सोचो, प्री इग्निशन इंक्रीज कर रहा है, वेरिएबल इंक्रीज कर रहा है, तो वेरिएबल इंक्रीज करेगा तो सीआई नॉकिंग डिक्रीज होना चाहिए सीआई इंजन में, तो अब एसआई की तो ये इंक्रीज कर जाएगा, ये एसआई इंजन की बात हो रहा है, एसआई में क्या हो जाएगा, इंक्रीज। आगे बढ़ते हैं, दो चीजें याद रखनी पड़ेंगी बच्चों, क्या हो जाएगा, देखिए एक होता है टर्बुलेंस, यहाँ पर ले लो अलग से, मैं बताऊँ यहाँ से, दो चीजें याद रखनी है, ये दोनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। एक होता है टर्बुलेंस, क्या होता है टर्बुलेंस, और एक होता है आपका ऑक्टेन नंबर, ठीक है, इन दोनों को आपको याद रखना है, क्या रखना है, याद रखना है। अगर टर्बुलेंस बढ़ेगा और ऑक्टेन नंबर बढ़ेगा, भाई ऑक्टेन नंबर ही तो फ्यूल है किसका, इंजन का, हायर ऑक्टेन नंबर रिड्यूस द नॉकिंग, ज्यादा ऑक्टेन नंबर होगा, जिसका ऑक्टेन नंबर ज्यादा होगा फ्यूल का, उसका क्या होगा, नॉकिंग वगैरह कम हो जाएगा, टर्बुलेंस जिसका ज्यादा होगा वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा, दोनों क्या हो जाएंगे, डिक्रीज कर जाएंगे, क्या हो जाएंगे, डिक्रीज, क्या हो जाएगा। टर्बुलेंस और ऑक्टेन नंबर की बात करेंगे तो ऑक्टेन नंबर और टर्बुलेंस दोनों क्या है, ठीक है,
ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, क्योंकि ऑक्टेन नंबर तो फ्यूल बच्चों ना, पेट्रोल पेट्रोल क्यों किस में मेजर करते हैं, ऑक्टेन नंबर में। फ्यूल पढ़ाएंगे अभी तो, और किस में करते हैं, ऑक्टेन नंबर को किस में मेजर करते हैं, अरे फ्यूल को किस में मेजर करते हैं, ऑक्टेन नंबर को। ऑक्टेन नंबर ही आपके पास जितना ज़्यादा ऑक्टेन नंबर उतनी ज़्यादा क्या हो जाएगी, नॉकिंग रेडियस, हाँ से नॉकिंग रिड्यूस हो जाएगा दोनों में, टर्बुलेंस हो जाएगा तो ये हो जाएगा। तो ये सब इंपॉर्टेंट आपके पास क्या है, फॉर्मूला है जो इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, और भी लिखवा देते हैं दो चार, ठीक है। चलिए और आज नेक्स्ट आते हैं, इसमें कुछ और पैरामीटर लिख लीजिए। इंजन स्पीड हो चुका है, रिटार्डिंग द स्पार्क, रिटार्डिंग स्पार्क, स्पार्क रिटार्ड कर रहा है तो क्या होगा, स्पार्क रिटार्ड का मतलब क्या, डिक्रीज कर रहा है भाई। रिटार्ड का मतलब क्या सोचोगे, रोटो की कम हो रहा है ना, ये जैसे कम होगा तो नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगा, नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगा तो इसमें क्या हो जाएगा, क्या इंजन में नॉकिंग इंक्रीज भाई, ये वेरिएबल लो, वेरिएबल लो, वेरिएबल को क्या करोगे, डिक्रीज करा रहे हो तो नॉकिंग इंजन में क्या ना इंक्रीज करना चाहिए, नॉकिंग इंजन में इंक्रीज कर रहा है तो ऐसा इंजन में क्या हो जाएगा, डिक्रीज करना चाहिए। तो आया ना। और आइए, फ्यूल ऑफ लॉन्ग स्ट्रेट चेन स्ट्रक्चर, फ्यूल ऑफ लॉन्ग चैन स्ट्रेट स्ट्रक्चर, फ्यूल ऑफ लॉन्ग चैन स्ट्रेट स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो ये देखिए बहुत लंबा क्या है, बहुत लंबा क्या है, स्ट्रेट चैन है ये फ्यूल की। तो फ्यूल की जितनी ज़्यादा लंबा बच्चों क्या होगा, स्ट्रेट चैन होगा, उतने जलने में उसको बहुत प्रॉब्लम होगी, क्या होगी, जलने में प्रॉब्लम होगी। तो ऐसा इंजन में क्या हो जाएगा, नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगा, क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। तो जितनी लंबी चैन होगी आपके पास फ्यूल की, तो उसको जलने में क्या उतना टाइम लगेगा, तो उसमें क्या हो जाएगा, तो नॉकिंग क्या हो जाएगा, उसमें इंक्रीज कर जाएगा, क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। तो ये सब बच्चों रही पार्ट जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, और एक आध दो और पैरामीटर लेते हैं। चलिए, लो डेंसिटी क्या है, लो डेंसिटी, लो डेंसिटी अगर आपके पास है क्या इफेक्ट होने वाला है भाई, ये वेरिएबल कम हो रहा है तो सोचो सीआई इंजन में क्या होता था, वेरिएबल डिक्रीज तो नॉकिंग इंक्रीज, सीआई में नॉकिंग इंक्रीज कर जाएगा, सीआई में नॉकिंग इंक्रीज करेगा तो एसआई में क्या होना चाहिए, डिक्रीज करना चाहिए, क्या होना चाहिए, करना चाहिए, ठीक है। अरे इसको भी ऐसे समझ सकते थे, लॉन्ग है, लंबाई नहीं, बहुत लंबा चैन है, यानी ज़्यादा ज़्यादा है, वेरिएबल इंक्रीज कर रहा है तो सीआई में नॉकिंग डिक्रीज कर, वही कहानी है, ठीक है। लो टेम्परेचर एडिंग हो चुका है, लॉन्ग, ठीक है। ये सब कहानी है, बहुत जो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इसी रिलेटेड पूछे जाएंगे क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों यहाँ से एग्जाम में आता है, ठीक है। तो कहने का मतलब बच्चों सिंपल सा, अगर आप देख कैसे याद रखेंगे चीज, याद रखना है आपको सिर्फ सीआई इंजन का, ये वेरिएबल को इंक्रीज कराते जाओ, वेरिएबल को इंक्रीज कराते जाओ, और ये डिक्रीज होता जाएगा, या इसको डिक्रीज कराओगे तो क्या हो जाएगा, ये इंक्रीज होता जाएगा। बोलो, इसका अपोजिट सोचना है एसआई इंजन में, बस इन चारों को छोड़कर, इन चारों को छोड़कर बाकी इसका अपोजिट सोचना है। तो आपको अपोजिट सोचेंगे तो ये आ जाएगा भाई, जो नॉकिंग सीआई में अगर इंक्रीज कर रहा है तो इसमें इंक्रीज कर जाएगा, बोलो, अगर ये डिक्रीज करेगा तो ये इंक्रीज कर जाएगा। कहने का मतलब है, अब पॉइंट ये भी याद रखना है, जो इग्निशन लैग होता है आपके किसमें, एसआई इंजन में, वो डायरेक्टली इन्वर्सली तो पूछ देगा कभी कभी इग्निशन लैग आप एसआई इंजन इंक्रीज हो जाएगा डिक्रीज, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनता है, अगर बहुत नहीं ज़्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, तो आप सीआई इंजन की याद रखिए और उसका नॉकिंग का बच्चों अपोजिट कर दीजिए, सिंपल सा, ठीक है। एसआई का अपने आप आ जाएगा कि डिक्रीज करा इंक्रीज करा है, एक दो एक्सेप्शन हो सकते हैं, बाकी जितने भी 98% 99% फॉर्मूला इसी बेस पे यूज हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन और तरीके से पूछा जाता है, खाता सुपर चार्जिंग, क्या होता है सुपर चार्जिंग, ठीक है। हेडिंग डालिए सुपर चार्जिंग, सुपर चार्जिंग,
ठीक है। तो सुपर चार्जिंग बच्चों क्या होता है, एक डिवाइस होता है जो क्या करता है नॉकिंग को रिड्यूस करता है सीआई इंजन में। कहाँ होता है ये मैक्सिमम यूज आपके पास कहाँ मिलेगा, फॉर सीआई इंजन, किसके लिए, हाँ डीजल इंजन में होता है यूज, वहाँ पे सुपर चार्जिंग का उपयोग किया जाएगा। इससे क्या होगा, सीआई इंजन बोलेंगे, सीआई इंजन में ही सुपर चार्जिंग होता है। चलिए सुपर चार्जिंग के बारे में एक दो स्टेटमेंट लिखते हैं, इसका काम क्या है, क्या डेफिनेशन। तो चलिए, इट गिव बेटर स्क्वेंजिंग, इट गिव बेटर स्क्वेंजिंग it give better scavenging and reduce exhaust and reduce exhaust gas temperature in engine, improve volumetric efficiency। ठीक है, तो आप कह सकते हैं बच्चों ये किसके लिए उपयोग होगा, सीआई इंजन में, एसआई इंजन में नहीं होगा। तो आप लिख सकते हैं सुपर चार्जिंग not suitable for एसआई इंजन। ठीक है, क्यों नहीं होता है, तो लिखो बिकॉज इट्स लीड टू फ्रीज नॉकिंग। ठीक है, तो कहने का मतलब है, देखो क्या करता है सुपर चार्जिंग, क्या है, बेटर स्क्वेंजिंग मेथड है, बेटर स्क्वेंजिंग मेथड है, एंड रिड्यूस एग्जॉस्ट गैस टेम्परेचर, इंजन इम्प्रूव वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी। जो वॉल्यूम अब जैसे गैस से एग्जॉस्ट होता है बच्चों, क्या होता है, जैसे आपके पास गैस गन बर्न हो गया सिलेंडर में और ये आउटपुट की तरफ गया, यानी कि एग्जॉस्ट हो गया, वहां से टेम्परेचर को क्या करेगा, उसे रीयूज करेगा और उसके टेम्परेचर को और रिड्यूस करके भेजेगा। तो यानी कि जो अब बाहर जाने वाला टेम्परेचर है, ठीक है, वो बहुत ही कम जाएगा, और जो भी उसका होगा वो यूज करके उसको सर्कुलेट करा के और उसकी वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी को बढ़ा देगा। ठीक है, तो इसका काम यही है सुपर चार्जिंग। तो बेटर किसके लिए यूज होगा है, सीआई इंजन के लिए। एसआई में यूज नहीं होगा क्योंकि इसमें नॉकिंग बढ़ा देगा, क्या कर देगा, नॉकिंग इंक्रीज कर देगा। ठीक है, तो हाई टेम्परेचर जैसे ही बढ़ा देगा, भाई टेम्परेचर क्या होता है, रिड्यूस करेंगे तो हाई टेम्परेचर सर्कुलेट कराएगा, तो हाई टेम्परेचर क्या होगा, बहुत ज्यादा नॉकिंग स्टार्ट हो जाएगा, किसमें, एसआई इंजन में। एसआई इंजन की बात करेंगे तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें सुपर चार्जिंग नहीं हो रहा है। अगर सुपर चार्जिंग यूज करेंगे तो नॉकिंग बढ़ जाएगा, तो अब पूछेगा जाएगा सुपर चार्जिंग का यूज करने इंक्रीज कर दूंगा, सुपर चार्जिंग लगा दूं मैं एसआई इंजन में, तो नॉकिंग डायरेक्टली इंक्रीज कर जाएगा, तुरंत इंक्रीज करेगा। ठीक है, तो ये इसलिए बेटर आपके पास यूज नहीं है, बेटर यूज किसमें, सीआई इंजन में। क्या हेडिंग डालो, पर्पज ऑफ सुपर चार्जिंग। क्यों करते हैं ऐसा, पर्पज क्या होता है, पर्पज ऑफ सुपर चार्जिंग। ठीक है, तो इसमें लिख लो, इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम में बहुत आते हैं इससे, पर्पज ऑफ सुपर चार्जिंग से, टू सप्लाई इनटेक ऑफ एयर, सप्लाई टेक ऑफ एयर at density greater than the atmospheric air। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, सप्लाई ऑफ इनटेक एयर डेंसिटी ग्रेटर देन द सराउंडिंग टेम्परेचर, जो आपके पास एटमॉस्फेरिक एयर उससे ज़्यादा है, यानी कि आपके पास जो आपके पास इंटर करेगा, आपके पास जो इनटेक कराएगा, आपके पास डेंसिटी मोर ग्रेटर देन होगा। ठीक है, डेंसिटी ऑफ एयर मोर ग्रेटर देन डेंसिटी ऑफ, क्या हो जाएगा,
सराउंडिंग एटमॉस्फेरिक। यहाँ से बच्चों क्या हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ये पूरा पूछता है कि टू सप्लाई इनटेक एयर, तो आप इनटेक एयर का जो सप्लाई करेगा उसकी डेंसिटी बहुत ही ज़्यादा होगी कंपेयर टू द सराउंडिंग एटमॉस्फेरिक एयर की डेंसिटी से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, और इसका क्या काम है बच्चों, इट रिड्यूस या आल्सो रिड्यूस स्पेस ऑक्यूपाइड, स्पेस occupied space occupied by engine, और लिख लो पावर आउटपुट ऑफ इंजन, पावर आउटपुट ऑफ इंजन इंक्रीज कर देगा, और क्या कर देगा ये, टू रिड्यूस मास ऑफ इंजन पर ब्रेक पावर, ठीक है। तो ये सब इसका क्या है, यहाँ से सिंपल सा याद रखना। तो क्वेश्चन आता है कि पावर आउटपुट इंक्रीज करेगा, यस बिल्कुल हो जाएगा। रिड्यूस द स्पेस ऑफ साइज ऑफ इंजन, यहाँ यस बिल्कुल कर देगा, ठीक है। और रिड्यूस द मास ऑफ इंजन पर ब्रेक पावर, ये भी क्या करेगा, रिड्यूस कर देगा। टू सप्लाई इनटेक एयर डेंसिटी मोर देन द, क्या हो जाएगा, एटमॉस्फेयर के, बिल्कुल सही है। तो ये सभी स्टेटमेंट में क्वेश्चन आते हैं, वो ऑनलाइन में ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन मिल जाएंगे। पर्पज ऑफ सुपर चार्जिंग याद रखना इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। चलिए तो फ्यूल्स के बारे में पढ़ लेते हैं, कुछ फ्यूल्स हैं, फ्यूल्स के बारे में पढ़ते हैं। कौन सा है आपके पास, ठीक है। फ्यूल्स का नाम है जो आपके पास यूज होगा, सी आई और पेट्रोल, सी आई और इंजन की बात करेंगे, पेट्रोल डीजल इंजन में कौन कौन सा वाले हैं, ठीक है। तो कन्वेंशनल फ्यूल की बात करेंगे जो आपके पास उपयोग है, यानी कि आपके पास केमिस्ट्री की बात करेंगे, इसमें जो फ्यूल्स आते हैं अलग अलग फ्यूल्स आते हैं। कन्वेंशनल नोन एज, क्या बोलेंगे, होता है पैराफिन, क्या होता है, पैराफिन। पहला जो फ्यूल होता है उसे पैराफिन बोलते हैं, ये सब आपके पास केमिस्ट्री में पैराफिन, ठीक है, पैराफिन आता है। और इसके जो फार्मूला होता है बच्चों, CnH2n+2, के बाद होता है यहाँ से फार्मूला ये। दूसरा फार्मूला आता है ओलिफिन्स, ओलिफिन्स आता है, ओलिफिन्स का फार्मूला है CnH2n। के बाद फार्मूला आता है नेपथिन्स, NEPTHNES, नेपथिन्स का भी होता है CnH2n। सेम फार्मूला इसमें भी है एकदम। इसके बाद आता है एरोमेटिक टाइप, कैसा आता है, एरोमेटिक टाइप। और ये रिंग स्ट्रक्चर होता है, कैसा होता है, रिंग स्ट्रक्चर, ठीक है। इसे ड्राइव हुआ है आपके पास जो कि ऑक्टेन सीटेन नंबर, रिंग स्ट्रक्चर। सबका काम कैसा होता है बच्चों, यहाँ पे जो होता है लाइक की बात करेंगे, जो पहला आपके पास पैराफिन है, आपके पास मीथेन हो गया, ये फार्मूला जो वैलिड करता है, मीथेन हो गया, प्रोपेन हो गया, और क्या हो गया, और आइसो ऑक्टेन हो गया, आइसो ऑक्टेन हो गया, और क्या हो जाएगा बच्चों, एन हेप्टेन हो जाएगा, एन हेप्टेन हो जाएगा। तो आप देखोगे आइसोएक्टेन और एन हेप्टेन, यानी कि ये क्या है, ये डीजल और पेट्रोल की बात करेंगे, ये पैराफिन में आ जाएंगे, किस में आ जाएंगे, पैराफिन में जाएंगे। ओलिफिन में आ जाएगा, लाइक की बात करेंगे बच्चों, इथाइलिन हो गया, क्या हो गया, इथाइलिन। और क्या क्या हो गया, प्रोपाइलिन हो गया,
ओके, फिर आ जाएगा नेपथीन की बात करेंगे, लाइक की बात करूंगा तो इसमें क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा साइक्लोब्यूटेन हो जाएगा बच्चों, यहाँ से साइक्लोब्यूटेन। और क्या हो जाएगा इसमें, साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन नाम है, आप याद रखना चीजों को लेकर। एरोमेटिक में क्या हो जाएगा, बेंजीन हो गया, रिंग स्ट्रक्चर बनेगा, रिंग वाला, जैसे बेंजीन ये बनता है, ये वाला, ठीक है, ये वाला बेंजीन हो जाएगा इसमें। और टॉलुइन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बेंजीन हो गया, टॉलुइन हो गया, तीन दिस स्ट्रक्चर बच्चों क्या हो जाएगा, ये फ्यूल है। तो आपको जो पैराफिन्स होगा, अगर मैं इंक्रीजिंग ऑर्डर की बात करेंगे तो सबसे अच्छा पैराफिन, फिनोल्फिन, फिर नेपथलीन, फिर एरोमेटिक, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर हो गया, ये होगा, फिर ये होगा। तो आपसे आपसे पूछा जाता है कि आपके पास पेट्रोल और डीजल की बात करेंगे तो आइसोक्टेन, ये आएंगे पैराफिन के कैटेगरी में। ये ऑक्टेन नंबर, सीटेन नंबर की बात करेंगे तो आएंगे किस में बात करेंगे, पैराफिन कैटेगरी में। ऑक्टेन नंबर की बात करते हैं, यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों, यहाँ से क्वेश्चन पूछता रहता है। ऑक्टेन नंबर की बात करेंगे, ऑक्टेन नंबर की हम बात करते हैं, एनई यानी ऑक्टेन नंबर का जो फार्मूला पूछ लिया जाता है कितना होता है, C8H18, ठीक है, ये स्ट्रक्चर होता है फार्मूला का 8H18। इट इज द परसेंटेज ऑफ, तो लिख सकते हैं हम लोग, थोड़ा सा देखा जाए, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है, इट इज द परसेंटेज ऑफ isooctane, isooctane, it is the percentage of isooctane in the fuel, in the fuel containing isooctane and heptane, containing isooctane and n-heptane, ठीक है। चलिए, तो चलिए देखिए, यहाँ से हम कहें, अगर आपसे पूछा जाए तो ये फ्यूल है, क्या है, फ्यूल जो होता है मिक्सचर किसका किसका होता है, ये मिक्सचर होता है आइसोऑक्टेन प्लस n-हेप्टेन। तो ऑक्टेन नंबर क्या बोलता है कि इन दोनों मिक्सचर में कितना आइसोऑक्टेन है, कितना है आइसोऑक्टेन। बोलो, तो यानी इन दोनों के मिक्सचर, ये तो मिक्सचर है बच्चों, क्या ये मिक्सचर है, बोलो ये मिक्सचर है, किसा आइसोऑक्टेन एंड हेप्टेन का फ्यूल का मिक्सचर है, उसमें से ऑक्टेन नंबर पूछूं तो कितना परसेंटेज, यानी कितना परसेंटेज, कितना क्या है, ऑक्टेन नंबर है, आइसोऑक्टेन है, तो वही परसेंटेज हो जाएगा। बोलो, तो मैं कहूँगा सिंपल से कहूँ बच्चों, क्या ऑक्टेन नंबर 80, इसका मतलब क्या हुआ, बोलो, आप कहेंगे सर ऑक्टेन नंबर 80 का मतलब क्या हुआ, ऑक्टेन नंबर 80, 80 बच्चों किसको बता रहा है, ये आइसोऑक्टेन को बता रहा है, किसको बता रहा है, आइसोऑक्टेन। तो यानी कि बताओ मिक्सर की बात करेंगे तो कितना 100 होगा ना जी, परसेंटेज है 100, परसेंटेज मतलब क्या हो गया 100, तो 80 जो हो जाएगा, 80 जो हो जाएगा, 80%, ये क्या हो जाएगा, आइसोऑक्टेन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, आइसोऑक्टेन हो जाएगा। 100 में से 80 आइसोऑक्टेन, तो कितना बचेगा, तो 20% क्या बचेगा, n-हेप्टेन बचेगा। बोलो n-हेप्टेन, बात समझ में आया। तो आइसो ऑक्टेन नंबर 80, इसका मतलब नंबर ऑफ परसेंटेज, यानी हाउ मेनी परसेंटेज इन, हाउ मेनी परसेंटेज ऑफ आइसोऑक्टेन इन मिक्सचर, यानी 80 का मतलब 80% क्या हो जाएगा, आइसोऑक्टेन आपके पास है मिक्सचर में, तो बचेगा क्या, 20% n-हेप्टेन बचेगा, तो 80% आइसोऑक्टेन हो गया, 20% क्वेश्चन आते हैं, तो डिफाइन द मीनिंग ऑफ 80, तो आप बोलेगा ऐसे, ऐसे मैं कहूँगा ऑक्टेन नंबर 100, लो भाई ऑक्टेन नंबर क्या हो जाएगा 100, इसका मतलब आइसोऑक्टेन के परसेंटेज कितना हो जाएगा 100, लो आइसोऑक्टेन कितना हो जाएगा, आइसोऑक्टेन हो गया 100, और n-हेप्टेन कितना हो जाएगा 0, यही पूरा 100 हो गया, तो ये कितना हो जाएगा 0, ये कितना हो जाएगा 0, n-हेप्टेन 0, ठीक है, ऑक्टेन नंबर 0 यानी आइसोऑक्टेन की वैल्यू 0, n-हेप्टेन की वैल्यू 100। ऐसे क्वेश्चन बराबर आते रहते हैं ऑक्टेन नंबर से रिलेटेड, बोलो ऑक्टेन नंबर से रिलेटेड।
तो इंपॉर्टेंट है, ऑक्टेन नंबर याद रखना, ऑक्टेन नंबर से इंपॉर्टेंट बच्चों है। इसमें एक दो पॉइंट और लिख लो। ऑक्टेन नंबर को अगर इंक्रीज करना है तो कैसे करेंगे? ऑक्टेन नंबर ऑफ फ्यूल इंक्रीज बाई भाई कैसे इंक्रीज करेंगे? ऑक्टेन नंबर ऑफ फ्यूल इंक्रीज बाई एडिंग TEL। ये TEL क्या है सर? क्या है ये? TEL है बच्चों, टेट्रा इथाइलिन डाइब्रोमाइड। तो TEL आपके पास हो गया, TEL ऐड करेंगे तो ऑक्टेन आएगा, यानी टेट्रा इथाइलिन डाइब्रोमाइड। ओके, तो इथाइलिन का मतलब क्या? TEL क्या होगा? टेट्रा इथाइलिन डाइब्रोमाइड। अगर इसको ऐड करेंगे तो ऑक्टेन नंबर बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑक्टेन नंबर। लेकिन इसको जैसे से और मिलाते जाएंगे और इसमें मिलाते जाएंगे भाई, TEL बढ़ाते जाएंगे तो स्पार्क फाउलिंग हो जाएगा, मतलब स्पार्क मतलब पूरे अच्छे तरीके से काम नहीं करेगा। तो इसके लिए क्या करेंगे? ठीक है, TEL कॉजेज, यानी TEL की बात करेंगे, टेट्रा इथाइलिन, टेट्रा इथाइलिन डाइब्रोमाइड। तो TEL causes the spark fouling, the spark fouling TL causes the spark fouling। ठीक है, ये क्या करेगा? हाँ, और टेट्राइथाइलिन से TL है, इसको लेड कर दीजिए। क्या है ये? क्या है? टेट्राइथाइलिन लेड है ये, LEAD लेड। ठीक है, TL है ना, टेट्राइथाइलिन लेड। चलिए, TL कॉज क्या हो जाएगा? द स्पार्क क्या हो जाएगा? स्पार्क फॉलिंग। स्पार्क फॉलिंग करेगा तो इथाइलिन डाइब्रोमाइड इसमें यूज करेंगे। देन इथाइलिन डाइब्रोमाइड, इथाइलिन डाइब्रोमाइड TL causes the spark fouling, then ethylene dibromide is used to avoid ठीक है, fouling of lead in spark plug। क्या करेगा? जैसे TL आपके पास ये है, उससे क्या है? फॉलिंग करेगा, यानी कि आपके पास लेड का स्ट्रक्चर बना लेगा। आपके पास स्पार्क प्लग के पास बहुत दिक्कत होगी स्पार्क होने में, तो उसमें क्या करेंगे? इथाइलिन डाइब्रोमाइड ऐड कर देंगे। याद रखना, इथाइलिन डाइब्रोमाइड, यहाँ इथाइलिन डाइब्रोमाइड ऐड करेंगे तो आओ अवॉइड कर देंगे फॉलिंग को। चलिए एक और नंबर आते हैं, C10 नंबर की बात करेंगे। C10 नंबर लिखो यहाँ पर, C10 नंबर, 10। चलिए आगे देखते हैं यहाँ पर, इट इज परसेंटेज बाई वॉल्यूम ऑफ C10 का फॉर्मूला लिख लो, C6H34। क्या है? C6H34 फॉर्मूला पूछा जाता है। उसमें क्या था? इट इज परसेंटेज, उसमें क्या था? ऑक्टेन नंबर में आइसो ऑक्टेन का था, इसमें C10 का है। इट इज परसेंटेज ऑफ C10 इन मिक्सचर ऑफ C10 एंड इन मिक्सचर ऑफ C10 एंड अल्फा मिथाइल नेफ्थलीन। ठीक है, इट इज द परसेंटेज ऑफ वॉल्यूम ऑफ C10 इन मिक्सचर C10 एंड, तो मिक्सचर होता है C10 प्लस अल्फा मिथाइलिन। अल्फा मिथाइलिन का फॉर्मूला लिखना चाहते हो तो लिखना होता है
का फॉर्मूला होता है CnH7CH3, CnH7H3 होता है अल्फा मिथाइल। ठीक है, चलिए, यानी कि क्या वो मिक्सचर आपके पास गिवन है, इसमें मिक्सचर कितना बच्चों, C10 है प्लस अल्फा मिथाइल नेप्थलीन। चलिए, इसमें से कितना नंबर ऑफ परसेंटेज C10 है ये निकालना है, नंबर ऑफ परसेंटेज ऑफ C10, यही आ जाएगा आपके पास C10 नंबर। चलिए, वही कहानी है बच्चों, C10 नंबर की बात करेंगे, आपके पास 90 है, और C10 नंबर की वैल्यू बच्चों क्या आ जाए, C10 वैल्यू आपके पास कितना 90, का मतलब हो गया 90% क्या हो जाएगा आपके पास C10 नंबर हो जाएगा, और 10% क्या हो जाएगा आपके पास बचा हुआ C10, 90% 10% क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 10% हो जाएगा अल्फा मिथाइल नेप्थलीन। ठीक है, 10% हो जाएगा अल्फा मिथाइल नेप्थलीन। समझ में आया? अगर मैं C10 नंबर बात करेंगे 100 है तो क्या होगा, 100 है तो क्या होगा, 100% C10 हो जाएगा, बोलो 100% क्या हो जाएगा C10, एंड कितना हो जाएगा 0% क्या हो जाएगा अल्फा मिथाइल क्या हो जाएगा नेप्थलीन। ऐसे क्वेश्चन बराबर आते रहते हैं, यहाँ ध्यान रखना, बराबर क्वेश्चन आपसे यही पूछेगा। C10 नंबर जितना ज़्यादा होगा डीजल इंजन में, उतना ज़्यादा क्या होगा, उसकी नॉकिंग रिड्यूस हो जाएगी। बोलो, यहाँ पे लिख सकते हो C10 नंबर की बात करेंगे, C10 नंबर, ठीक है, अगर ये ज़्यादा होगा, नॉकिंग की बात करेंगे, साइज नॉकिंग किसकी बात कर रहे हैं बच्चों, इंजन में, आई इंजन में क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। इसी तरह बच्चों सुपर चार्जिंग आ जाएगा, तो सुपर चार्जिंग बेस्ट होता है CI इंजन के लिए। अगर सुपर चार्जिंग की बात करेंगे तो सुपर चार्जिंग बच्चों क्या हो जाएगा, ये ज़्यादा होगा, अच्छा होगा, तो क्या हो जाएगा, नॉकिंग डिक्रीज कर जाएगा के अंदर CI इंजन में। तो इसका अपोजिट हम ले लेंगे क्या, ठीक है, ले लेंगे अपोजिट SI इंजन का। समझ में आया चीज़ें, तो इंपॉर्टेंट ध्यान रखना। C10 नंबर ऑक्टेन नंबर में रिलेशन आता है बच्चों, वो देखो क्या होता है, तो हाँ ऑक्टेन नंबर, तो रिलेशन ऑफ, आगे लिख लो यहाँ से, रिलेशन ऑफ C10 नंबर एन की बात करेंगे C10 नंबर, एंड ऑक्टेन नंबर ON की बात करेंगे ऑक्टेन नंबर। तो चलो CN और ये में जितने रिलेशन आता है, C10 नंबर होता है वो होता है 104 माइनस ऑक्टेन नंबर डिवाइड बाई कितना होता है 2.5, याद रखिएगा। अगर ऑक्टेन नंबर दिया हो तो C10 नंबर निकल जाएगा, ठीक है, ये फार्मूला आएगा। बोलो, ये है आपके पास ऑक्टेन नंबर, क्या ये ऑक्टेन नंबर, और ये फार्मूला में क्या है आपके पास, ये है C10 नंबर, क्या है ये C10 नंबर 104 2.5 और नीचे लिखा हुआ है, यहाँ से निकाल लेंगे तो आ जाएगा। ओके, चलिए, कुछ आपके पास अलग अलग फ्यूल्स आते हैं, बोलो, एक अलग अलग फ्यूल्स हैं वो भी देख लेते हैं क्या क्या फ्यूल्स हैं। तो अलग अलग फ्यूल्स में बात करेंगे बच्चों, CNG नाम सुना होगा आपने, CNG कंप्रेस, ये आपके पास गैसेस होते हैं। CNG में क्या होता है, 90% आपके पास मीथेन होगा, क्या होगा, 90% आपके पास मीथेन प्लस 10% क्या हो जाएगा आपके पास इथेन होंगे, 10% क्या होगा, 10% इथेन है। नेचुरल गैस है आपके पास। LPG की बात करेंगे तो आपके लिक्विड पेट्रोलियम गैसेस है, लिक्विड पेट्रोलियम गैसेस में आपके पास प्रोपेन होता है और ब्यूटेन का मिक्सचर होता है। प्रोपेन एंड ब्यूटेन क्या होता है, हम सुगंध बनाने के लिए एथिल मरकप्टन यूज करते हैं, ठीक है, बस सुगंध के लिए। चलिए, तो ये सब चीज़ें आपसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ध्यान रखना चीज़ों को लेकर क्वेश्चन, तो आप जो भी आप क्वेश्चन आएगा तो ऑक्टेन नंबर अगर 100 से ज़्यादा है तो किसका होता है भाई, अगर एक चीज़ याद रखो, जो आपके पास ऑक्टेन नंबर अगर मैं कहूँ इथेनॉल गैस होता है, क्या होता है,
इथेनॉल गैस। और इसमें जो ऑक्टेन नंबर क्या होता है, ज़्यादा होता है 100 से। वैल्यू कितनी होती है कंपेयर टू वैल्यू जो आती है आंसर, वो कितनी आती है बच्चों यहाँ से, ये करीब करीब 113 के आसपास आएगा ऑक्टेन नंबर। क्या आएगा, ऑक्टेन नंबर। तो इथेनॉल गैस होता है जहाँ पे सबसे ज़्यादा ऑक्टेन नंबर। तो ये ऑक्टेन कैसे होता है भाई, यहाँ से ऑक्टेन कैसे होता है, ये ऑक्टेन होता है, ये होता है फर्मेंटेशन से होता है बच्चों। किससे होता है, ठीक है, फर्मेंटेशन ऑफ वेजिटेबल मैटर से। तो ये होता है फर्मेंटेशन ऑफ वेजिटेबल मैटर। फर्मेंटेशन ऑफ वेजिटेबल मैटर से क्या होता है, ये इथेनॉल गैस होता है। ये क्या होता है आपको मिलता है। तो यहाँ से बच्चों क्या हो जाएगा, ये एक टाइप का आपके पास कंप्लीट होगा। बाकी आपसे जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो लिखवाते रहेंगे और इस पर प्रॉब्लम करेंगे जो आपसे पूछा जाता है। थैंक यू सो मच। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और खुश रहे। थैंक यू सो मच।